हेलो एंड वेलकम बैक टू मैडी कोको। इस वीडियो में मैं आपके कमेंट्स को रिप्लाई करने वाला हूँ। जनरली मैं कमेंट्स को रिप्लाई वीडियो पे ही करता हूँ, बट आई नो लेटली आई हैवन्ट बीन एबल टू कीप अप विद द कमेंट्स। सो द फर्स्ट कमेंट दैट आई हैव इन फ्रंट ऑफ मी इज़ बाय ऋषिकेश ठाकुर। ऋषिकेश सेज, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स फॉर द रिव्यू, नाइसली डन। यू डिडंट इन्फॉर्म इफ देयर इज एनी बॉबिंग वाइल पेडलिंग ऑन स्टीप इंक्लाइंस और वाइल स्टैंडिंग एंड पेडलिंग। Is the suspension lockable, the rear suspension lockable of the e-motorrad moveway? So hi Rishikesh, I'll answer your question in parts. So is the rear suspension lockable? The rear suspension is tunable and adjustable. आप उसको tight कर सकते हो, loose कर सकते हो, और आप जब उसको सबसे maximum tight करते हो तो वो lock ही हो जाता है. So yes, the rear suspension is lockable. To answer your first question, do you experience any bobbing while pedaling on steep inclines or while standing and pedaling? Well, there is no bobbing experienced at all whatsoever, even while climbing on steep inclines or while standing and riding. Ah, kya hawa aa rahi hai, acha lag raha hai. Okay, I'm gonna move to the next question. But yahan pe samne bahut khadde hai, to main in mein se paar ho jata hu. Okay. The next question that I have in front of me is by Manoj Shaw. He says, Hero Electro rear brake shoe, original one is not available in the market. If you have any suggestions, please reply. So hi Manoj, the only suggestion that I have for you is that in case if you are looking to replace the rear brake shoe of your Hero Electro, you can just do fine with any other brand. So that's one thing that I want to say. And to answer your question straightforward, I don't know where you can find the original brake shoe. So Ankush Lal says, will it be easy just like normal cycling if the battery gets completely discharged? This comment was on a Hero Electro video, so referring to the Hero Electro Easyfire. Yes, the cycle is very easy to ride even with the battery completely discharged or the battery completely off. Couple of reasons. The reason being, cycle काफ़ी हल्का है, 18 किलो का cycle है. Then it's again a bike with 700 C tires, so that adds up. But yeah, to answer your question straight, yes, it can be ridden even on steep inclines, even if the battery is drained. The next comment is by Wahid Hussain. He says, thank you bro, just ordered one for me after watching your video. I'm glad it helped you decide, bro. So enjoy your e-bike then. यहाँ पे काफ़ी शांत है तो ऑडियो अच्छा आएगा. The next comment is by Prasad S. Prasad says, what about the maintenance or servicing of these bikes? Where to do it and how much does it cost? So the electrical components of e-bikes are maintenance free. Most of the electrical components in e-bike don't require any maintenance as such. एट द मोस्ट आपको कुछ टाइम के यूजेज के बाद बैटरी की कैपेसिटी ख़त्म होने के बाद बैटरी चेंज करनी पड़ सकती है, बट दैट्स प्रीटी मच अबाउट इट. बाकी आता है साइकिल का सर्विसिंग और मेंटेनेंस, दैट्स गोना बी जस्ट लाइक इट वुड बी फॉर एनी अदर साइकिल. तो जैसे आपको टाइमली चेन को क्लीन और लूब करना चाहिए, फिर टायर प्रेशर चेक करना चाहिए, नट्स एंड बोल्ट्स आपको चेक करनी चाहिए, टाइट है लूज है, आपको ब्रेक पैड्स चेक करने चाहिए और इफ़ रिक्वायर्ड चेंज करने चाहिए. सो जितना नॉर्मल मैकेनिकल साइकिल का मेंटेनेंस होता है, उतना ही मेंटेनेंस ऑलमोस्ट ई बाइक का है. लाइक लिटरली कुछ फ़र्क नहीं है. देन अमोल केटी सेज, फर्स्ट ऑफ ऑल गुड कंटेंट, अप्रिशिएट पुणे और डच स्टाइल, स्ट्रेट फॉरवर्ड ओपिनियन. हैव यू डन ई लाइफ एयर रिव्यू? नो अमोल, आई हैवंट डन ई लाइफ एयर रिव्यू येट, बट hopefully soon. And also thank you for the kind words. The next comment is by Technas. What are your thoughts on
electric mopeds. Is it advisable to go for one for added comfort and range advantage, or stick to a cycle for its lightweight perks, especially in Mumbai traffic conditions where the average commute distance is about 50 kilometers? So Technis, firstly, I can't give you a very certain opinion about electric mopeds. The reason being, I haven't tried them myself. The only two mopeds that I am familiar with is Pure EV ka e-trans hai, aur Detail company ka hai, Detail EV Easy. If I'm not wrong, dono ka range I think about 60 kilometers ke around kuch hai. So that could be a good thing if the claimed range is what the scooter actually achieves, or if it goes close to it. But if it doesn't, then that could be a bad thing. But दूसरी चीज़ जो मुझे इलेक्ट्रिक मोपेड्स के बारे में कंसर्निंग लगती है वो ये है कि इनका वेट कुछ 50-55 किलोस के अराउंड रेंज करता है. तो दैट इज़ what कंसर्न्स मी द मोस्ट. इन केस इफ़ यू रन आउट ऑफ बैटरी, इन केस इफ़ यू रन आउट ऑफ चार्ज, और अगर आपको वो स्कूटर आगे चलानी है तो आपको 50-55 किलो का वजन पेडल करके आगे लेके जाना पड़ेगा, विच आई थिंक वुड बी अ वेरी डिफ़िकल्ट थिंग टू डू. रुजुल वैद्य, आप एक इलेक्ट्रिक साइकिल मेरे को दे दो प्लीज़. आई रियली विश रुजुल नॉट जस्ट यू बट काफ़ी सारे लोग दे नीड इट, दे जस्ट डोंट नो अबाउट इट. बट नॉट राइट अवे, आई विल श्योरली ट्राई टू ऑर्गेनाइज some sort of an e-bike giveaway with a collaboration with some brand, but that's not gonna happen right away. Again, I can't promise you are gonna be the winner for that, because aur bhi participants rahenge, main promise nahi kar sakta giveaway hoga to aap hi jeetoge, but you can of course try, and from my end I'll definitely try to organize such a giveaway. Then the next comment is by Rishikesh Pandey. I just wanted to know, when you climb a bridge, does the air affect your movement or speed? Yes, it does. सामने से जब heavy wind आता है तब drag तो produce होता ही है. So, in short, it does affect the speed and movement. However, e-bike में आप electrical assist के भरोसे चला सकते हो. तो ये देखो, मैं first gear में हूँ, मैं बहुत आराम से pedal कर रहा हूँ. The motor is capable enough to break through that wind. I mean, it does slow the movement, wind does slow your movement, but the motor is powerful enough, so with electrical assistance you can easily pass through it. The next comment is by In Search of Trans. Where can I buy this e-bike from? Seems to be an obsolete model. Well, it is an obsolete model. हीरो इलेक्ट्रो इज़ अ फायर उन्होंने पहले बेचना शुरू किया. हवेवर 2020 में इज़ अ फायर का अपडेटेड वर्जन आता है, इट्स कॉल्ड द C6. हवेवर उन्होंने इसका गियर्ड वर्जन जो पहले मिलता था वो हटा दिया है. C6 का सिर्फ सिंगल स्पीड वर्जन आपको खरीदने के लिए अवेलेबल है. आर्ग भट्टाचार्य सेज, what do you think about the reliability of this brand considering they have absolutely no online presence? Also, what do you suggest we do in case one of these manufacturers go out of business or stop the production of the product? What options do we have then? Honestly, I don't know. Maine ye sare cycles short term mein use kiye hai review purpose ke liye, but long term mein, jaise maine Hero Electro Easyfire use kiya 3 saal, जिसको कल 4 साल हुआ कंप्लीट बाय द वे. सो बिकॉज़ ये मैंने लॉन्ग टर्म में यूज़ नहीं किया है, मैं आपको इसके रिलायबिलिटी के बारे में नहीं बता सकता. मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड करना पड़ेगा इसके साथ. सो व्हाट आई वुड सजेस्ट डूइंग इज़ कि व्हेनेवर यू चूज़ एन ई साइकिल, सबसे पहले आप शोरूम तो जाओगे, आप चेकआउट तो करोगे, टेस्ट राइड तो लोगे, पर साथ ही साथ में कस्टमर केयर को कॉल करके भी देखना हाउ दे रिस्पॉन्ड. काफ़ी बार क्या होता है, कस्टमर केयर का नंबर ही नहीं लगता
And then after you buy the cycle, after you go through some problem with the cycle, after you then call the customer care number is when you realize ki are customer care lag hi nahi raha hai. So just ek bar pehle baat karke आइडिया लेने का, भले आप उनको कुछ भी क्वेश्चन पूछ लो कि मुझे साइकिल ख़रीदनी है, इसके पहले आई नीड सम इन्फॉर्मेशन अबाउट द बाइक, बट जस्ट कॉल द कस्टमर केयर वंस बिफोर यू बाय. नाउ टू आंसर योर सेकेंड पॉइंट, इन केस वन ऑफ द मैन्युफैक्चरर्स गोज आउट ऑफ बिजनेस, स्टिल द साइकिल इफ इट्स वर्किंग फाइन कैन बी यूज एज एन इलेक्ट्रिक बाइसिकल अंटिल इट लास्ट. दैट्स वन थिंग दैट यू कैन डू. द सेकेंड थिंग दैट यू कैन डू इज, अभी ये इलेक्ट्रिक साइकिल्स में मैंने जैसे प्रीवियस कॉमेंट में आंसर किया, इलेक्ट्रिकल कॉम्पोनेंट्स मेंटेनेंस फ्री है. साइकिल का मेंटेनेंस तो आप जैसे नॉर्मल मैकेनिकल साइकिल का करोगे वैसे ही आप इसका करोगे. तो द ओनली थिंग दैट यू माइट हैव टू रिप्लेस वुड बी द बैटरी आफ्टर सर्टन यूजेज, इन केस इफ द मैन्युफैक्चरर गोज आउट ऑफ बिजनेस एंड यू हैव टू रिप्लेस द बैटरी. You can still buy third party batteries on Amazon और थोड़ा DIY काट कूट करके आप फिर भी यहाँ पे इसका stand और battery attach कर सकते हो. So that is one thing that you could do. And the third option is, obviously तो cycle है तो आप electrical assist के बिना भी इसे use ही कर पाओगे. So तो वैसे देखा जाए तो there are innumerable options which you can opt for. However, if the manufacturer goes out of business, then it could be a problem. अगर से आपका बाइक का कुछ कंपोनेंट टूट जाता है जो मैन्युफैक्चरर से ही मिल सकता है, उसका थर्ड पार्टी वर्जन अवेलेबल नहीं हो. द नेक्स्ट कॉमेंट दैट आई हैव इन फ्रंट ऑफ मी इज़ बाय सागर सेनापति. ही सेज, अब मैंने किन्जा का 27.5T सिंगल स्पीड, इसका सर्विसिंग का थोड़ा डर लग रहा है, मेरे पास करीबन 60 किलोमीटर्स के अराउंड कोई हेल्प नहीं है, देखते हैं. शुक्रिया आपका, थैंक यू सागर. आई एम ग्लैड टू नो कि माई वीडियोज़ एंड ऑल्सो अदर वीडियोज़ ऑन यूट्यूब हेल्प यू टू मेक अ डिसीजन अबाउट द ई बाइक. सर्विस और मेंटेनेंस का बात है तो आई रियली होप, मुझे पर्सनली हीरो इलेक्ट्रो को बहुत ज़्यादा सर्विसिंग करना नहीं पड़ा या मेंटेनेंस का भी कुछ काम ज़्यादा करना नहीं पड़ा. तो आई एम जस्ट होपिंग आपको भी इतना काम ना आए. और या एंजॉय योर ई बाइक. देन मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट कॉमेंट, इट्स क्वाइट इन हियर सो आई थॉट आई जस्ट स्टॉप हियर एंड सी. द नेक्स्ट कॉमेंट is by Amit Gupta. Hi Madikoko, I've been using the same e-bike since February 2020 and enjoying e-cycling around the area. I must say it's a nice e-bike. Hey, I know, right? हाँ, सबसे पहले जब भी मैंने e-bike खरीदा मेरा भी काफ़ी similar opinion था. मैं cycling करता ज़रूर था but साइकिलिंग कर करके 6 महीना किया 7 महीना किया 8 महीना किया एंड देन अगेन आई यूज़ टू स्विच टू आइदर माय कार और मोटरसाइकिल. कंसिस्टेंट रहना मेरे लिए डिफ़िकल्ट था बट व्हेन आई स्विच टू ई बाइक्स तभी मेरे लिए कंसिस्टेंट रहना काफ़ी आसान हुआ. एंड या इट्स अ नाइस ई बाइक, दैट्स फॉर श्योर. अनूप सेज, आई लाइक योर वीडियो ऑन ई बाइक्स, आई कैन नॉट फाइंड यू ऑन फेसबुक, प्लीज़ शेयर योर फेसबुक प्रॉपरली, आई ट्राइड वाया योर यूट्यूब चैनल बट couldn't find you. मैंने एंड स्क्रीन पे डाला ज़रूर है फॉलो मी ऑन फेसबुक बट आई एम नॉट एक्टिव ऑन फेसबुक. जब मैं साइकिलिंग वीडियोज़ बनाने के पहले रेसिपी वीडियोज़ बनाता था तब मैं फेसबुक पेज पे एक्टिव था. और यू कैन जस्ट फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम फॉर नाउ, माई इंस्टाग्राम आई डी इज़ Madikoko. देन सचिन सेज, डेस्परेटली वेटिंग फॉर फुल रिव्यू, बाय द वे व्हेन इज इट कमिंग. हे सचिन, ई मोटोरॉड मूवे का रिव्यू इज़ अप ऑन द चैनल्स. मैं यहाँ पे लिंक भी दे दूंगा, आप क्लिक कर दो बस. आई वॉन्ट यू टू प्लीज़ मेक अ वीडियो अबाउट द बेस्ट इलेक्ट्रिक बाइक विदाउट वरिंग अबाउट द प्राइस. वेल, दैट्स अ लिटिल अनलाइकली, यू विल सी हियर. द रीज़न बींग आई एम अ वेरी बिग फैन ऑफ वैल्यू फॉर मनी फैक्टर. तो बेस्ट इलेक्ट्रिक बाइक ऐसी चीज़ मेरे ख्याल में एग्जिस्ट करती ही नहीं है. आपका जैसा प्रेफरेंस है, अगर आपको से बहुत हाई टेक ज़्यादा फीचर वाली ई बाइक बट आपको लोकल ही कम्यूट करने के लिए विद इन सिटी रेंज के यूजेज के हिसाब से ख़रीदनी है तो आपके हिसाब से एक ई बाइक प्रेफरेबल रहेगी.
फिर अगर आपको लॉन्ग डिस्टेंस टूरिंग या हॉल के लिए जाना है तो आपके लिए दूसरी टाइप की ई बाइक सूटेबल रहेगी। तो इन शॉर्ट सबके टेस्ट के अराउंड वेरी करेगा, सबके प्रेफरेंस के अराउंड वेरी करेगा। देयर इज़ नो थिंग एज बेस्ट ई बाइक। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ बाय नयाज पाशा, क्या ये बाइसिकल 40 के स्पीड में चलेगी? मैं शांति थी यहाँ पे इसलिए रुका, और यहाँ पे अभी बहुत आवाज़ होने लगी है, जस्ट मेक अ मूव। तो नयाज, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर आपको तीन पार्ट में देना चाहूँगा। इट वुड डिपेंड ऑन हाउ यू आर राइडिंग दी ई साइकिल। अगर आप सिर्फ थ्रॉटल भी चला रहे हो ऐसे, तो ये 40 का स्पीड नहीं देगा। अगर आप पेडल असिस्ट पे चला रहे हो, ये देखो मैं कम पेडल कर रहा हूँ बट साइकिल काफ़ी फोर्स से मुझे आगे पुश कर रहा है। अगर आप ऐसी तरीके से चलाओगे तो आप कभी कभार 40-45 के अराउंड पहुँचोगे, बट नॉट सो ऑफन। आपको अगर साथ ही साथ में प्लेन रास्ता, स्मूथ स्लोप मिला तो यू विल बी एबल टू रीच दो स्पीड्स। इन द थर्ड सिनेरियो, इन केस इफ़ यू कम अक्रॉस अ डिक्लाइन, अ स्टीप डिक्लाइन, तो आप इजीली 40 स्पीड का स्पीड रीच कर सकते हो। तो आई होप इट आंसर्स योर क्वेश्चन। द नेक्स्ट कॉमेंट इज़ बाय विजय सूद, आई एम स्टिल वेटिंग फॉर योर रिव्यू ऑफ द रॉलिक इनिजियो 2020। आई नो, मुझे खुद को रॉलिक इनिजियो एक इंटरेस्टिंग ई बाइक लगती है, बट आई एम नॉट एबल टू गेट माई हैंड्स ऑन इट। द रीज़न बींग, कंपनी के खुद के पास फिलहाल इनिजियो स्टॉक में नहीं है। पहले कंपनी के पास बाइक्स स्टॉक में आएगा, फिर मैं उनको अप्रोच करूँगा, एंड देन आई विल बी एबल टू गेट माई हैंड्स ऑन इट, एंड देन आई विल बी एबल टू मेक द रिव्यू। सो या आई एम जस्ट होपिंग कंपनी के पास स्टॉक में बाइक जल्दी से आए। एंड ओके, इट्स बिन लॉन्ग, आई एम गोना रीड वन लास्ट कॉमेंट। इट्स बाय राकेश, हु इज़ दैट एक्सपर्ट विथ यू ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन, व्हाट्स हिज नेम? हर नेम इज़ टिंगी, उसको बालकनी में रहना काफ़ी पसंद है, और शी इज़ नो एक्सपर्ट इन एनी प्रेजेंटेशन, शी इज़ ओनली एक्सपर्ट इन ईटिंग, बार्किंग एंड ट्रबलिंग मी। शी इज़ माई स्वीट बेबी टिंगी। सो ओके, लेट द ट्रक पास, थोड़ा आवाज़ कम हो जाने दो। आई एम गोना रैप दिस वीडियो हियर। आई होप यू एंजॉयड वॉचिंग दिस। Don't forget to hit the like button if you did, and also don't forget to hit the subscribe button so that you will stay notified for more such e-bike videos. Thank you so much for watching Maddie Coco. I will see you in the next one. Goodbye.